सर्दी, खांसी, कफ और बंद नाक से मात्र 5 मिनट में पाएं छुटकारा। हेलो नमस्कार दोस्तों, ऐसलाज यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। सर्दी, खांसी, कफ और बंद नाक से 5 मिनट में पाएं छुटकारा। नंबर 1, लहसुन। 2 कप पानी में 4 से 2 कली लहसुन की डाल दें और थोड़ी सी हल्दी पाउडर को मिलाकर उबालें। जब आप देखें कि अब पानी लगभग 1 कप पानी बचा है तो आप उसे चाय की तरह पिएं। ऐसे तुरंत करने से बंद नाक से छुटकारा मिल जाएगा। नंबर 2, अजवाइन। 1 चम्मच अजवाइन को धीमी आंच पर भून लें और जब ये सही से भून जाए तो एक साफ सूती कपड़े में बांधकर सूंघें। इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। बंद नाक बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। गर्म पानी की भाप। किसी बर्तन में थोड़े से पानी को डालने साथ में 1 छोटे चम्मच अजवाइन मिलाकर उबालें। जब पानी खौलने लगे तो उतार लें और किसी कपड़े से सर और पानी ढककर भाप लें। ऐसा करने से बहुत ज़्यादा और जल्दी फ़ायदा होगा। नंबर 4, सौंठ, काली मिर्च, पीपल, इस तने तीनों को मात्रा में लेकर पीस लें और सुबह शाम थोड़े से पिसा हुआ पाउडर और शहद मिलाकर सेवन करने से बंद नाक, खांसी में सेहत राहत मिलती है। लहसुन। अगर आप सर्दी, जुकाम, एक बार छींकने की वजह से परेशान हो गए हैं तो आप पके हुए लहसुन की 4 कलियों को सुबह शाम खाने के बाद सेवन करें। पहले दिन से ही फ़र्क महसूस लगेगा और परेशानी में जल्दी ख़त्म हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, हमने आपको बताए हैं इसमें 5 ऐसे नुस्खे जिसकी मदद से आपकी सर्दी, खांसी, जुकाम ख़त्म हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।